साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट, ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे कोफडेक्स सिरप। साथियों कोफडेक्स एक कॉम्बिनेशन सिरप है जो ड्राई कफ में यूज करने के लिए उपयोग में लाई जाती है। साथियों कोफडेक्स सिरप है क्या, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे, साथ ही साथ इसके इंपॉर्टेंट यूजेस की बात करेंगे, साइड इफेक्ट एंड कंपोजिशन एंड हाउ टू वर्क कोफडेक्स सिरप। कहने का मतलब है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, वार्निंग, इंट्रैक्शन एंड डोजेस की बात करेंगे। साथियों कोफडेक्स सिरप इज यूज टू ट्रीट ड्राई कफ। साथियों ड्राई कफ जो सूखी खांसी आती है, मतलब खांसते खांसते गले में दर्द होने लगता है, ऐसे केस में कोफडेक्स सिरप का इस्तेमाल करेंगे, तुरंत आराम मिलता है। इट थिन द म्यूकस इन नोज, विंड पाइप्स एंड लंग्स। साथियों कहने का मतलब यह है कि जो म्यूकस होता है, बलगम होता है, वो जो है नाक के अंदर, विंड पाइप, श्वास नली और फेफड़े के अंदर जम जाता है। उसको जो है क्या करता है कि लूज करके उसको जो है निकालता है। इट मेक इजियर कफ आउट, और उससे आसानी से निकल जाता है। एंड इट आल्सो प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम रनिंग नोज, वाटरी आइज एंड थ्रोट इरिटेशन। कहने का मतलब है सर्दी जुकाम से खांसी आने लगती है और खांसते खांसते क्या होता है, आंखें लाल हो जाती हैं, और जो है जुखाम होता है उसमें भी बहुत अच्छा इसका रिस्पांस है। साथ ही साथ इचिंग जब होने लगती है, गले में खराश होने लगती है, या जुखाम होने की वजह से गले में, नाक में इचिंग होती है, उसको भी ये ठीक कर देता है। साथियों कोफडेक्स सिरप सिप्ला लैबोरेटरीज कंपनी का एक प्रोडक्ट है। साथियों 100 ml का सिरप है, 91 रुपीज़ 50 पैसे के ये सिरप है। साथियों सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से ये मिल जाता है। साथियों इंपॉर्टेंट बेनिफिट एंड यूजेस की बात करेंगे तो साथियों जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया, ड्राई कफ में यूज में आती है। सूखी खांसी, खांसते खांसते गला दुखने लगता है, ऐसे केस में कोफडेक्स सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ ब्रोंकाइटिस, फेफड़े में कहने का मतलब है बहुत नमी लग जाती है, उससे क्या होता है फेफड़ों के अंदर सूजन आ जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, रेडनेस हो जाती है। ऐसे केस में क्या होता है कि कोफडेक्स सिरप का इस्तेमाल किया जाता है और पेशेंट ठीक हो जाता है। साथियों इसके कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोक्लोराइड 5 ml मिला है, साथ ही साथ अमोनियम क्लोराइड 50 mg मिला है, एंड ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड इसमें 4 mg मिला है, एंड मेंथॉल क्वांटिटी सफिशिएंट मिला है। साथियों इसके इस्तेमाल से साइड इफेक्ट कुछ हैं, जैसे नोजिया हो जाता है, डायरिया हो जाता है, किसी मरीज का पेट अपसेट हो जाता है, इंडाइजेशन हो जाता है, चक्कर आने लगता है, सर में दर्द हो जाता है, और स्किन के रैशेस के चांस हो जाते हैं। साथियों हाउ टू वर्क, ये वर्क कैसे करती है इसके बारे में बात करेंगे। कहने का मतलब है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। जैसा कि अभी हमने कंपोजिशन के बारे में बताया कि ये कॉम्बिनेशन कफ सिरप है जिसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन मिला है, अमोनियम क्लोराइड मिला है, ब्रोमैक्सिन मिला है, मेंथॉल मिला है। सभी का काम जो है मिला के क्या करना है कि टू ट्रीट ड्राई कफ को ठीक करने की ये दवा है। साथियों जो अमोनियम क्लोराइड इसके अंदर मिला है कि एक्सपेक्टोरेंट है, वो क्या करता है विच वर्क द डिक्रीजेस थिकनेस इन द एयरवेज, और क्या होता है कि जो सिक्रीशन है मतलब उसको जो है बढ़ा देता है और उससे कफ जो है आउट हो जाता है। ब्रोमैक्सिन एक तरह का म्यूकोलाइट है, जो म्यूकस होता है, बलगम होता है, उसको लूज कर देता है और उससे ईजियर बाहर निकल जाता है, मेक इट ईजियर कफ आउट। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन एक कफ सुप्रेसेंट है जो क्या करता है रिलैक्सिंग द कफ, जैसे बहुत खांसी आती है उसमें रिलैक्सेस करता है और रिड्यूस कर देता है एक्टिविटी ऑफ कफ सेंटर इन द ब्रेन, और ब्रेन में जाके जो है क्या होता है कि वहाँ पे सुप्रेस कर देता है, कहने के बाद नर्वस सिस्टम को ब्लॉक कर देता है और उससे खांसी जो है बहुत ज़्यादा नहीं आती है। तो ये साथियों मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करेंगे। साथियों वार्निंग की बात करेंगे, प्रेग्नेंट महिलाएं जो है इसको नहीं पिएं, क्योंकि उससे क्या होता है ड्राउजीनेस और जो है बच्चे पे दुष्प्रभाव पड़ सकता है। ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स को नहीं देना है, क्योंकि उससे मदर के मिल्क के जरिए बच्चे में जाने के चांस होते हैं। जब भी डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास जैसे जाते हैं, कोई पेशेंट जाता है, तो पहले से कोई दवा इस्तेमाल कर रहे हैं या कोई बीमारी है तो तुरंत बता दें। जैसे कि किडनी डिजीज अगर किसी की है, इम्पायर्ड फंक्शन किडनी डिजीज है, तो ऐसे केस में इस सिरप का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। और जो ड्राइवरिंग करते हैं या हैवी मशीनरी वर्क करते हैं उनको इसको नहीं पीना है, क्योंकि इससे सेडेशन होने के चांस होते हैं और उससे जो है दुर्घटना हो सकती है। साथियों डोजेस की बात करेंगे तो डोजेज एंड डायरेक्शन फॉर यूज की बात करेंगे एज प्रिस्क्राइब्ड बाय फिजिशियन, अदरवाइज 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम। इसका बीडी जो है 5 ml का एडल्ट पर्सन डोज है।
अदरवाइज डॉक्टर अपने हिसाब से डोज को एडजस्ट करते हैं, एज बॉडी वेट के हिसाब से इसका डोज एडजस्ट किया जाता है। साथियों इंट्रैक्शन की बात करेंगे तो बहुत सी मेडिसिन के साथ इंट्रैक्शन है, जैसे कि ओंडेनसेट्रान अगर पहले से ले रहे हैं तो उसके साथ नहीं देना है, एंटी डायबिटिक दवा चल रही है उसके साथ इसको नहीं देना है, एंड एनप्राजोलाम अगर चल रही है तो उसके साथ नहीं देना है साथियों। और मतलब कार्डियोवैस्कुलर डिजीज अगर है तो उस केस में इस सिरप का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। तो साथियों इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब। साथियों नमस्कार। अरे